सुचि सुशील सेवक सुमति, प्रिय काहु काहे न लाग। श्रुति पुराण कह नीत असी, सावधान सुन काग। पवित्र सुशील और सुंदर बुद्धि वाला सेवक बता, किसको प्यारा नहीं लगता। वेद और पुराण ऐसी ही नीति कहते हैं, हे काक सावधान होकर सुन। एक पिता के विपुल कुमारा, हो ही पृथक गुणशील आचारा। को पंडित को तापस ज्ञाता, को धनवंत सूर को दाता। एक पिता के बहुत से पुत्र पृथक पृथक गुण स्वभाव और आचरण वाले होते हैं। कोई पंडित होता है, कोई तपस्वी, कोई ज्ञानी, कोई धनी और कोई शूरवीर, कोई दोनों दानी होता है। को सर्वज्ञ धर्म रत हो कोई, सब पर पितहि प्रीत सम होई। को पितु भगत बचन मन कर्मा, सपनहु जान न दूसर धर्मा। कोई सर्वज्ञ, कोई साधारण धर्म परायण होता है। पिता का प्रेम इन सभी पर समान होता है, परंतु इनमें से यदि कोई मन वचन और कर्म से पिता ही भक्त होता है, स्वप्न में भी दूसरा धर्म नहीं जानता। सो सुत प्रिय पितु प्राण समाना, यद्यपि सो सब भांति आयाना। यही विधि जीव चराचर जेते, त्रिजग देव नर असुर समेते। वह पुत्र पिता को प्राणों के समान होता है, यद्यपि चाहे वह सब प्रकार से अज्ञान ही हो। इस प्रकार तर्यक पशु पक्षी देव मनुष्य और असुरों समेत जितने भी चेतन और जड़ जीव हैं, अखिल विश्व यह मोर उपाया। सब पर मोहि बराबर दाया, तिन माहु जो परिहर मद माया। भजय मोहि मन बचु अरु काया। उनसे भरा हुआ यह संपूर्ण विश्व मेरा ही पैदा किया हुआ है, अतः सब पर मेरी बराबर दया है। परंतु इनमें से जो मद और माया छोड़कर मन वचन और शरीर से मुझको भजता है, पुरुष नपुंसक नारी वा जीव चराचर को। सर्व भाव भज कपट तजी, मोहि पर प्रिय सोय। वह पुरुष हो, नपुंसक हो, स्त्री हो अथवा चर अचर कोई भी जीव हो, कपट छोड़कर जो भी सर्वभाव से मुझे भजता है, वही मुझे परम प्रिय है। श्री राम। सत्य कहूँ खग तो ही सुच सेवक मम प्राण प्रिय। अस विचार भज मोहि, परिहर आस भरोस सब। हे पक्षी, मैं तुझसे सत्य कहता हूँ, पवित्र अनन्य एवं निष्काम सेवक मुझे प्राणों के समान प्यारा है। ऐसा विचार कर सब आशा भरोसा छोड़कर मुझी को भज। कबहु काल न व्यापहि तोहि, सुमिर सुभज सुनिरंतर मोहि। प्रभु वचनामृत सुनि न अघाऊं, तनु पुलकित मन अति हर्षाऊं। तुझे काल कभी नहीं व्यापेगा, निरंतर मेरा स्मरण और भजन करते रहना। प्रभु के वचनामृत सुनकर मैं तृप्त नहीं होता था, मेरा शरीर पुलकित था और मन में अत्यंत ही हर्ष हो रहा था। सो सुख जान्यो मन अरु काना, नहीं रस ना पह जाय बखाना। प्रभु शोभा सुख जानहि नयना, कहे किम सकहि तिन्हि नहीं बयना। वह सुख मन और कान ही जानते हैं, जीव से उसका बखान नहीं किया जा सकता। प्रभु की शोभा का वह सुख नेत्र ही जानते हैं, पर वे कह नहीं सकते, कैसे वाणी तो है नहीं। बाहुविधि मोह प्रबोध सुख देई, लगे करन शिशु कौतुक तेई। सजल नयन कछु मुख करि रूखा, दिचितय मातु लागी अति भूखा। मुझे बहुत प्रकार से भली भांति समझा कर और सुख देकर प्रभु फिर वहीं बालकों के खेल करने लगे। नेत्रों में जल भरकर और मुख को कुछ रूखा सा बनाकर उन्होंने माता की ओर देखा और मुखाकृति तथा चितवन से माता को समझा दिया कि बहुत भूख लगी है।
देखी मातो आतुर उठ धाई, कहे मृदु बचन लिए और लाई। गोद राखी कराव पै पाना, रघुपति चरित ललित कर गाना। यह देखकर माता तुरंत उठ दौड़ी और कोमल वचन कहकर उन्होंने श्री राम जी को छाती से लगा लिया। वे गोद में लेकर उन्हें दूध पिलाने लगी और श्री रघुनाथ जी की ललित लीलाएं गाने लगी। यही सुख लागी पुरार, शुभ बीस कृतु शिव सुखद, अवधपुरी नर नारी। तही सुख माहु संतत मगन, लखन श्री रामचंद्र की जय। उमापति महादेव की जय। पवन सुत हनुमान की जय। गोसाई तुलसीदास की जय। बोलो भाई सब संतन की जय।